सब्सक्राइब एंड क्लिक द बेल आइकन फॉर ऑल द बॉलीवुड अपडेट। बार बार दिल ये गाए, तुम जियो हजारों साल, ए मेरी आरज़ू। 50 साल, 150 साल कम से कम। हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे डियर तापसी, हैप्पी बर्थडे। जो कि पहली तारीख को था, ऑफ कोर्स। पब्लिकली तुमने मुझे मुट्ठा डिक्लेयर कर दिया, आज मैं बता रही हूँ मेरे। एक खाली बस। लोगों को बर्थडे पे प्रमोशन देता है, कोई हीरो का हार देता है, तुम्हें पूरा मुल्क मिल गया, सोचो पूरा मुल्क मिल गया तुम्हें। एंड वी वुड लाइक टू वेलकम Mr. Anubhav Sinha, please, the director of the film. Who is and responsible for the gift? Yes, absolutely. And Prateek Babbar. Yes, I'm looking at you, Chashme Vadur. What an interesting cycle from Chashme Vadur to Mul. With Rishi Kapoor se shuru kiya. Aur Rishi Kapoor pe. That's the common thing, right? Hai na? And what will have 360 degrees in terms of the film? Yeah, that is true. A variety in the spice of life, na? Yeah. From victim to lawyer. From victim to lawyer. मेरी graduation हो गई है. Hey, seriously? हाँ, इसके बाद जज हूँ मैं. ये क्या बात है? अच्छा. तो अमित जी से क्या सीखा lawyer बनके? यार सीखा बस इतना कि impact हो तो ऐसा. हाँ. ये सीखा रही दिमाग में रखा था कि यार उनको copy तो करने की मेरी मैं मोहब्बत नहीं करूँगी. तो इतना कोशिश करूंगी इम्पैक्ट उनके आसपास का हो जाए तो भाई हम बहुत सक्सेसफुल है, वही कोशिश करेंगे. अच्छा, कि एक वर्ड में आप ऋषि जी को डिस्क्राइब कीजिए. एंड इट्स सो अनकैनी, ईच ऑफ देम यूजेस दीस टू वर्ड्स, लवेबल, बुली. दैट इज ट्रू, एक्चुअली दिस इज ट्रू. बट आई कॉल हिम हॉट ब्लडेड पंजाबी मैन. आई कॉल हिम दैट, इज लिटरली दैट. अनुभव, आपको कितना बुली किया ऋषि जी? मुझे नहीं बुली किया. नहीं, मैंने उनको पहले दिन बता दिया, मैंने आपके चाचा जी के साथ काम किया हुआ है, शनि जी के साथ. अच्छा, तो मेरा ऐसा थोड़ा ग्रेजुएशन हो गया. फ्रॉम सच अ स्वीट लवेबल फिल्म लाइक तुम बिन टू सच एन एक्सप्लोसिव फिल्म लाइक मुल्क, बिकॉज देर इज, वी मस्ट एक्नॉलेज देर इज अ वेरी वेरी बिग रिलीजियस डिवाइड इन आर कंट्री विच हैज बीन स्वेप्ट अंडर द कारपेट. थैंक्स फॉर सेइंग. नो नो, आई बिलीव इट एंड इट्स देयर फॉर ऑल टू सी. एंड जनरली वी स्वीप दीज इश्यूज, यू नो, कम्युनिटी की बात तो फिर भी हो जाती है, पर रिलीजन को लेकर और खासतौर पे हिंदू मुस्लिम यू नो रिलेशनशिप्स को लेकर बहुत कम फिल्में बनी हैं. व्हाई दिस? व्हाई डिड यू फील दिस इज इंपॉर्टेंट? आई वांटेड टू से व्हाट आई सेड, राइट? इट वाज जस्ट एक्सप्लोडिंग इनसाइड माय चेस्ट. या एंड देयर वाज नो वे आई वुड नॉट से. या एंड सो या एंड थैंकफुली वन स्टोरी हैपेंड व्हिच कुड अकोमोडेट थिंग्स दैट आई हैड टू से. या एंड देन आई वेंट अहेड एंड आई डिड इट, यू नो, इवन एट द रिस्क ऑफ एट टाइम्स नॉट बीइंग सक्सेसफुल and you know being verbose, but there are things that need to be said in words, so I said them in words. Yeah, because your campaign, bring it out, that was the idea behind getting elephant in the room in front. Yeah. So that's Prateek, also the fact that you know social media has polarized people even further and has given everyone that you know ki wo ek aap ek zariya hai jahan par aap apne dil khol kar baat kar sakte ho. All the hate, everything is coming out from all sides. So do you feel this this film in some ways is going to be like a catharsis for that? I hope so. I truly, truly hope so. I really hope so. But it will definitely resonate with everybody. You know, it will. There's no question about it. And it's a film about us, about our people, and about our surroundings, about the heartbreak, about the you know, the people being unfair. You know, it's about all of that. And you have a very dark character. I'm sure it would be resonating with a lot of. You've experienced a lot of darkness in your life, through your life, and now you must have found this film a very interesting way of, you know, putting it all into that. Sure, I didn't think of it in the beginning, but yeah. Then it just kind of organically happened, yeah. If I may say. And yes, very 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 close to my heart, this character and this film and the entire journey. Hey, cake cutting, chaliye jaldi se, without wasting any more time. We're gonna be embarrassing you even more. Yeah, yaar, please all. Kisne picture dekhi? Kisne? वापस आप बड़ा
वीडियो के लिए अभी हट जाओ, फोटोग्राफर आज बस रह रहा था सर, एक बार खिलाने बोला सर मैम, मैम सर वीडियो के लिए खिला दो जरा सर, सर को खिला एक बार, नाम नहीं काटूंगी अपना, हां बस ठीक है, खिला दो जरा, खिला तो नहीं ना, अभी हम लोगों ने मिला है ना, फोटोग्राफर को मिला है, अच्छा आप लोगों को मिला है, हां नहीं वीडियो को नहीं मिला सर, दोबारा खाना पड़ेगा सर आप, नहीं पति वापस तब से आलो थैंक यू अरे बस ना, अरे इन चलो आता ना डबल होगा। अनुज जी तापसी, दूसरी बार आपको आपके जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं, और यकीनन आप मानती हैं अब तक जो खबर दिल्ली से आ रही है। साइलेंस प्लीज, वी आर डूइंग एन इंटरव्यू हियर प्लीज। राजनीतिक खबरें आती हैं लेकिन बॉलीवुड को लेकर, आपकी फिल्म को लेकर जो खबरें आ रही हैं बहुत पॉजिटिव नोट पे हैं, लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, इनफैक्ट लोग ये कह रहे हैं कि हर हिंदुस्तानी को एक फिल्म, ये फिल्म जरूर देखनी है। जी हां, डू यू थिंक हाफ द बैटल इज वॉन, लोगों ने यू नो पसंद करना चालू कर दिया है, क्रिटिक पसंद कर रहे हैं लोग, सर क्या कहेंगे आप, पता चल जाएगा। यही तो हम कह रहे थे ना शुरू से, ये हर हिंदुस्तानी के लिए है पिक्चर, पता नहीं क्यों लोग हमारे को बोल रहे थे कि ये एक प्रो और एंटी अ सेक्शन, अ प्रो अ सेक्शन, हम शुरू से कह रहे थे ये इंडियंस के लिए पिक्चर है और सब हिंदुस्तानी इसको पसंद करेंगे, फाइनली एटलीस्ट हमारे मुंह से नहीं तो एटलीस्ट क्रिटिक्स और बाकी जर्नलिस्ट के मुंह से सुनने को मिला, तो अब तो विश्वास कर लें आई होप लोग हमारी बात पे, और हाँ मेरे को तो बर्थडे गिफ्ट मिल गया मेरा कल, तो मैं तो बहुत खुश हूँ। और क्या रिस्पॉन्स था, क्योंकि दिल्ली में कल नहीं, मैं पत्रकारों से नहीं मिला, उसके पहले कुछ गेस्ट की स्क्रीनिंग थी उसमें मिला लोगों से, सबको बहुत अच्छी लगी है, तो उस वक्त जब लोग तारीफ कर रहे होते हैं उसे स्टार नहीं बोल रहे होते हैं, पर जब मैं दिल्ली से 10:30 की फ्लाइट लेके रात को करीब 12:30-1 बजे लैंड हुआ इधर, तो सागर मेरे पीछे खड़ा था, सागर मेरा EP है, तो उसने बोला सर रिव्यूज़ तो बहुत कमाल हैं, उसके फ़ोन पर मेरी बैटरी ख़त्म हो गई थी, तो फिर उसने मुझे एक एक करके रिव्यूज़ दिखाने शुरू किए, 5 स्टार 4 स्टार 4.5 स्टार, तो हमको पता चला कि क्योंकि उस वक्त बॉम्बे का भी प्रेस शो ख़त्म हो चुका था और दिल्ली का भी ख़त्म हो चुका था, तो रिव्यूज़ बहुत अच्छे आए, लोगों के बीच में जो बातचीत सुन रहा हूँ वो बहुत अच्छी है, अब लोग थिएटर तक जाएँ और लोगों को इस फिल्म पसंद आए और लोग दूसरों को बोलें जाके देखने को, जैसे आपने कहा कि सब हिंदुस्तानी हो गया, तो हम शोर मचाते रहेंगे लगातार जब तक आप लोग थिएटर में नहीं जाते। यस, सारी फिल्में भूल जाओ, मुल्क देखिए। बिल्कुल नहीं, सारे दुनिया के सारे फिल्में भूल जाओ, हॉलीवुड की भी भूल जाओ यार, हॉलीवुड के सारे जितने पिक्चरें आ रहे हैं भूल जाओ, जाके मुल्क देखिए। नहीं, ऑन अ सीरियस नोट, As you can see, the responses are so positive. We're getting such great reviews. इतने अच्छे reviews मिले, 5-5 stars मिल रहे, बड़े बड़े critics से 5-5 stars मिल रहे, तो ये बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। If I can name one, Mr. Subhash Keja has said this is a must watch for every Indian. हर एक हिंदुस्तानी को ये फिल्म देखनी ही चाहिए, ये resonate होगी सबके साथ। ये कहानी हमारे बारे में है, फिल्म rather, ये हमारे बारे में, हमारे लोगों के बारे में, हमारे हालातों के बारे में, और बिल्कुल मैं ये I absolutely think everybody needs to watch this film. Pratik, every Indian needs to watch this film. Yes. Pratik, since your character was a very dark and it was a challenging kind of stuff, तो ऐसा हुआ था कि shooting के बाद भी कई बार आप you were in your character and someone needed yeah, you to know, bring you back. That, that's that somebody has मुझे ना ये question पूछा गया है और it's a बहुत ही interesting thought है. मैंने कभी ये सोचा नहीं, और मैं यू नो आई ऑनेस्टली आई एम नॉट द बेस्ट पर्सन टू जज दिस, और मैं फिल्म से फिल्म जंप हो रहा हूँ, मैं सेट से सेट मैं कूद रहा हूँ लिटरली, तो मुझे समझ नहीं आ रहा है मैं एक्चुअली उस कैरेक्टर में हूँ, मैं कहीं दूसरे कैरेक्टर में हूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है, मुझे जब मैं घर जाता हूँ मुझे बस सोना होता है, बस ये मुझे समझ आता है, बहुत काम कर लिया सोना है। Okay, so after Baagi 2, now it's Mulk. So, yes. Can we say that you're gonna be the next bad boy? I
why bad boy? Why not? People love a good actor. Why not a good actor? What are the indeed for that, but still, just yes. Are you open up for such great character? Sure, absolutely. I don't want to be I mean that's what, if you want to call me a bad boy, why not call me one? I'd gracefully accept it and embrace it. But yes, I would love to play great characters. Yes, it should move me, you know. It should move me, and I think I should resonate with the character. Absolutely, why not? Great. Okay, Anubhav, आपसे और ताफी से जानना चाहूँगा, क्योंकि फिल्म बहुत sensitive मुद्दे पे है, बहुत sensitive इस मुद्दे को उठाती है. क्या आपको लगता है जिस तरह की फिल्म है, जिस तरह के पैगाम देने की कोशिश आपने की, जहाँ भाईचारे की बात करते हैं, हिंदू मुसलमान की बात करते हैं, फिल्म को टेक्स्ट फ्री होना चाहिए? बहुत अच्छी बात है अगर टैक्स फ्री हो जाए तो. मुझे एक्चुअली किसी क्रिटिक ने बोला कि मैं अपने रिव्यू में लिखने वाला हूँ, लिखा है शायद, लिख दिया है कि हाँ कहीं तो मुझे ऐसे, मैं इतने सारे फ़ोन्स पे रहा हूँ कल से लेके आज तक ना, कि मैं सब सारे फ़ोन घुस गए हैं दूसरे के अंदर. तो कहा कि टैक्स, मेरे तब तक दिमाग मेरे थॉट नहीं आया था, बट टैक्स फ्री हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हार्मनी की बात करती है, क्योंकि भाईचारे की बात करती है. तो अब इसका फैसला कौन करता है मुझे मालूम नहीं है, तो जो भी करते हैं मैं उनसे आपकी बात उन तक पहुंचाता हूं विद माय एंडोर्समेंट कि इसको टैक्स फ्री कर दिया जाए. जी हाँ, ऑफ कोर्स, ऐसा मतलब लगता तो है सब. मेरा बेसिकली आइडिया टैक्स फ्री जब बोले तो ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख सके. अगर वो टैक्स फ्री करके हेल्प होगा ये होने में तो ऐसा हो जाए तो अच्छा लगेगा. बट हम भी यही चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें. सिर्फ बॉक्स ऑफिस, ऑब्वियसली इट्स अ बिजनेस, इट विल हेल्प ऑल द इंडस्ट्री, बट मोर देन दैट इट विल हेल्प यू एंड मी फॉर लॉन्गर रन इन लाइफ, आई फील. इतनी कंट्रोवर्सी, इतने विवाद हुए, आप कितना रिलैक्स महसूस करते हैं कि फिल्म रिलीज हुई और लोगों ने कबूल किया जो आप कहना चाह रहे थे? हमेशा सॉफ्ट आगे रहते हैं, कोई धर्मगुरु उठ के चले आते हैं, कोई पार्टी उठ के चली आती है पॉलिटिकल के, भाई आप ये करिए और ये ना करिए. हाँ, जिसको नाम कमाना होता है वो बॉलीवुड को गाली बकने लगता है, वो तो है, उस पर कोई डिस्कशन नहीं है. जिसको नाम कमाना है, जिसको ऐसा टीवी पे इंटरव्यू देना है, वो आ जाते हैं. वो चल भी रहा था, पर मैं उससे बिल्कुल भी परेशान नहीं था, क्योंकि मुझे मालूम था मैंने क्या फिल्म बनाई है. मैंने किसी के खिलाफत में फिल्म नहीं बनाई, मैंने तो सिर्फ प्यार की फिल्म बनाई है. तो बीच बीच में मजाक में मैं कहता भी हूँ कि मुल्क इज़ अ लव स्टोरी बिटवीन हिंदूज एंड मुस्लिम्स. बट अनुभव सर, आपसे एक सवाल है, डोंट यू थिंक इट्स फिल्म का स्टिल अ लॉन्ग वे टू गो, जहाँ पे वो अपनी कहानी बेझिझक विद फ्रीडम सुना सके, बता सके? क्योंकि जब भी कुछ होता है, लाइक उनके उनके अगर क्वेश्चन को ऐड करें, विवाद सबसे पहले खड़े हो जाते हैं. सो व्हाट्स इट टेक, डू यू थिंक दैट डिस्कशन इज गुड ना? हां, विवाद विवाद मतलब बातचीत, एज लॉन्ग एज अच्छी बातचीत हो तो वो अच्छा है ना. इस किस्म के मुद्दे पर बातचीत नहीं करते हम लोग. हमने धारणाएं बना ली हैं, हमारे पूर्वाग्रह हैं, हमारे प्रेजुडिसेस हैं, और वो बहुत पुराने हैं, वेल सीमेंटेड इनसाइड आवर डीएनए. तो अगर हम बातचीत शुरू करेंगे तो फिर वो सीमेंट हिलेगा, थोड़ा सा हिलेगा ही, मतलब कोई चांस नहीं है कि ना हिले. आई होप सो, आई रियली होप सो, आई होप सो. क्या सुनना चाहते हो तुम? वैसे मुझे ऐसा लग रहा है तुम्हारे सवाल में कुछ बात है, तुमको कुछ चाहिए. क्या चाहिए बोलो, किसको किसको किसकी गाली देनी, किसकी बुराई करनी है? अरे यार, 1000 फिल्में बनती है साल में, हर हफ्ते दो दो तीन तीन फिल्में आएंगी. हम लोग दोस्त हैं, इरफान दोस्त है, अनिल दोस्त हैं, उनकी पिक्चर आ रही है, उनको शुभकामनाएं, तीन लोग साथ में पिक्चर आ सकती है, उसको लेके क्या कंट्रोवर्सी ढूंढ रहा है? ओके अनुभव सर, मेरा आखिरी सवाल आपसे, जो सिनेमा आपने इससे पहले किया, ये बिल्कुल मुख्तलिफ, बिल्कुल अलग किया जो सिनेमा आप करते हैं, सत्यवचन. नहीं, पिक्चर बना रहा था, इमेज थोड़ी बना रहा था. वो कहानी अच्छी लगी, वो बात कहने की जरूरत महसूस हुई तो बना दी. और वो कहानी इस तरीके से बननी थी, 10 उस तरीके से बननी थी, रावण उस तरीके से बननी थी. हर फिल्म की, हर कहानी की का अपना परिधान होता है, उसके अपने कपड़े होते हैं. इस कहानी के ये कपड़े हैं. थैंक यू, प्लीज मूवी देखिए, प्लीज फिल्म देखिएगा.
चलो लेट्स गो, थैंक यू। पिक्चर देखने वाले कल फोटो तो बस जरा बस जरा पास मिनट खाली बसा मैम, एक मिनट तुम्हें वीडियो के लिए, ये बस रहा था, अरे बस रहा है, अरे बस तेलो को जाना यार। बस सर ही ले लो, ठीक है सर। सर लेफ्ट साइड।